हेलो दोस्तों, अगर आप सब दोस्तों एंड्रॉइड फ़ोन दोस्तों चलाते तो इस वीडियो को पूरा देखें, ज़रा सा भी मिस ना करें। दोस्तों मैं आज आप सबको एक ऐसा ऐप से बताने वाला हूं जिसको अगर आप डाउनलोड कर लेते तो उसमें बहुत सारा रिंगटोन देखने को मिल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, बहुत सारा रिंगटोन के साथ साथ आप फ़ोटो भी लगा सकते हैं। दोस्तों ये ऐप्स कौन सा है दोस्तों, हम सीधा ऐप्स पे चलते हैं। उससे पहले आपको बता देता हूँ, अगर आपको भी ऐप से डाउनलोड करना है दोस्तों तो मैं अपने वीडियो के नीचे लिंक दे दूँगा, आप वहाँ से चाहे तो डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों ज़्यादा वीडियो बड़ी ना बने इसीलिए मैं पहले ही डाउनलोड कर लिया हूँ। तो दोस्तों देखिए ये वाला ऐप है, आप ये वाला ऐप डाउनलोड कर ले। डाउनलोड करने के बाद जब इस पर टच करेंगे थोड़ी देर के बाद दोस्तों देखिए कुछ इस तरह से खुल जाएगा, जो इसमें बहुत सारा रिंगटोन है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, इसमें बहुत सारा रिंगटोन है, आप वो एक एक करके सुन के आपको सेट कर लेना। तो दोस्तों मैं इसको चालू नहीं करूँगा क्योंकि अगर मैं इसको चालू किया तो कॉपीराइट आ जाएगा दोस्तों, इसीलिए मैं इसको चालू नहीं करूँगा दोस्तों। हाँ, सेट कैसे करना है दोस्तों मैं ये ज़रूर आपको बताऊँगा दोस्तों। सेट करने के लिए आपको करना क्या होगा, आपको जो भी सेट करना है उसके सामने यहाँ पे टच करना पड़ेगा। टच करने के बाद दोस्तों आप यहाँ से फ़ोटो लगा सकते हैं दोस्तों। अगर आपको फ़ोटो लगाना है तो नीचे लिखा हुआ है लागू करें, इस पर दबाएँगे तो दोस्तों फ़ोटो सेट हो जाएगा। अब दोस्तों आपको रिंगटोन सेट करने का दोस्तों, तो आप यहाँ पे टच करें। टच करने के बाद दोस्तों आपको जिस पे सेट करना है उस पे दबा दें। उस पे दबाने के बाद दोस्तों जैसे ही इस पे दबाएँगे आपका रिंगटोन सेट हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से चाहे तो रिंगटोन सेट कर सकते हैं। अगर दोस्तों समझ में नहीं आया तो 10-15 सेकंड पीछे करके आप फिर से वीडियो देख सकते हैं, ज़्यादा बड़ी वीडियो नहीं है। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए।